ये दुबली पतली गाय और उसका मालिक घूमने के लिए एक शहर आ जाते, तभी कुछ लोग उसकी पतली हालत देख मजाक उड़ाने लगे। दुखी होकर उसका गाय और मालिक भरी हुई घास का मैदान में चला जाती है। वहाँ गाय का मालिक गाय को खूब सारा घास खिलाता है और खुद बादाम खाते है। गाय को भी बादाम खिलाता है। धीरे धीरे दोनों का शरीर ठीक होने लगते, फिर दोबारा उन्हें शहर वापस चला जाते। लोग उन्हें देखकर बहुत हैरान हो जाते। क्या दोस्तों, इस वीडियो के लिए अभी तक आपने लाइक नहीं किया